हेलो फ्रेंड्स, आपको मेरे वीडियो अच्छे तो लगते हैं ना। आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है। मैं आज आपको मेरा फेवरेट गेम दिखाने वाली हूँ और वो कैसे खेलते हैं वो सिखाने वाली भी हूँ। तो फिर उसे ठीक से समझने के लिए वीडियो पूरा देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। ये है मेरा फेवरेट गेम पिक्सल। इससे ये चीजें बनाते जाते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 1 11 1 2 12। तो फिर इसमें है बहुत सारी चीजें। इसमें छोटे छोटे कलरफुल इसमें से छोटे छोटे बीड्स होते हैं। इसमें कैसे बनाते हैं वो बताया भी गया है, लेकिन उसकी जरूरत नहीं, क्योंकि मैं बताऊंगी कि इसको कैसे बनाना है। ये बीड्स को पिक्सबोर्ड पर लगाना है। ये है बीड्स और इसे ऐसे लगाया जाता है। लगाने के बाद इसके ऊपर ये बटर पेपर रख के आयरन अच्छे से आयरन घुमानी है। कितने अच्छे अच्छे एनिमल्स बनाए हैं मैंने। आप भी ऐसे बना सकते हो। अब मैं आपको बताती हूँ कि ये कैसे बनाते हैं। तो फिर इस पे पिक्चर ऐसे लगाते हैं। तो चलिए इसे बनाते हैं। कलर को इस पेपर पे लगाना है। हमें ध्यान से देखना है कि इसको कैसे लगाते हैं।
अभी इसको आयरन करना है, उसके लिए पापा की मदद लेते हैं। देखो कितना प्यारा बटरफ्लाई बना है।